आपण केबे ट्रेन रे यात्रा करबा समय ध्यान दैछंती कि कोच उपरे D1 D2 S1 S2 A1 किंबा B1 भली किछि कोड लेखा थाए। अनेक लोक एहाकु देखंती किंतु एहार अर्थ कोन ताहा जानि नथांती। एही कोड गुडीको केवल नंबर नुहे बरं यात्री को सठिक कोच खोजिबारे सहाय्य करे। तेबे आजिर वीडियो रे आमे जानिबा D1 D2 S1 S2 A1 एवं B1 भली कोच गुडीकर अर्थ कोन एवं भारतीय रेलबाई एहाकु काहेकि व्यवहार करे। अनुरोध वीडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु। तेबे चलंतु वीडियोटी को आरंभ करिबा। प्रथमे आसंतु D1 एवं D2 विषय जानिबा। एठारे D रो अर्थ होउची सेकेंड क्लास सिटिंग कोच किंबा साधारण बसिबा कोच। एही कोच रे यात्री माने केवल बसिकी यात्रा करंती, सोइबा पई सुविधा न थाए। जदि ट्रेन रे एकरु अधिक सेकेंड सिटिंग कोच थाए तेबे सेगुडी को D1 D2 D3 भाबे चिन्हित करा जाय। उदाहरण स्वरूप जदि आपनक टिकेट रे D2 लेखा थाए तेबे आपनकु D2 कोच रे चढ़िबाकू पड़िबो। यह साधारणतः दिन समय चलुवा ट्रेन रे थाए जेउठारे यात्री माने बसिकी यात्रा करंती। एठारे D हेउची कोच टाइप एवं 1 2 3 हेउची सेही कोच रो क्रमिक संख्या। एबे आसंतु जानिबा S1 विषय रे। S रो अर्थ हेउची स्लीपर क्लास। यह भारतीय रेलबाई रो सबुठारु लोकप्रिय कोच मध्यरु गोटिए। एही कोच रे यात्री मानक पई सोइबा व्यवस्था रही थाए। गोटिए ट्रेन रे अनेक स्लीपर कोच थाए, सेथिपई सेगुडी को S1 S2 S3 S4 भाबरे अलग अलग नाम दिया जाय थाए। जदि आपनक टिकेट रे S5 लेखा थाए तेबे आपनक सीट S5 कोच रे रहिबो। राति समय दूर यात्रा करिबा पई अनेक यात्री माने एही कोच को व्यवहार करिथांती। एबे आसंतु जानिबा A1 एवं B1 विषय रे। ए रो अर्थ हेउची AC टू टायर कोच। एही कोच गुडी करे एयर कंडीशनर थाए एवं एथिरे दुईटी वर्ग रही थाए। एगुडीको स्लीपर कोच तुलना रे अधिक आरामदायक एवं टिकेट मूल्य मध्य अधिक थाए। जदि ट्रेन रे दुईटी AC टू टायर कोच थाए तेबे सेगुडी को A1 एवं A2 भाबरे नामकरण करा जाय। अन्यपटे B रो अर्थ हेउची AC 3 टायर कोच। एथिरे तीनोटी वर्ग रही थाए। भारतर अधिकांश दूरगामी ट्रेन रे B1 B2 B3 भली AC 3 टायर कोच देखिबाकू मिले। यह AC 2 टायर तुलना रे टिके सस्ता होई थाए। एबे आसंतु जानिबा आउ किछि मजादार कोच कोड विषय रे। GN एहार अर्थ होउची जनरल कोच। CC एहार अर्थ केयर कार। EC एहार अर्थ होउची एग्जीक्यूटिव केयर कार। HA फर्स्ट AC प्लस सेकेंड AC कॉम्बिनेशन। EOG पावर कार। SLR एहार अर्थ गार्ड्स एवं लगेज कोच। तेबे आपनक मन रे प्रश्न उठुथबो, रेलबाई एही कोड गुडी को काहेकि व्यवहार करे। कल्पना करंतु गोटिए ट्रेन रे 20 रु 24 टी कोच अछि। जदि समस्त कोच रो ना समान होइथांता तेबे यात्री माने निज निज कोच को खोजिबारे बहुत असुविधार सम्मुखीन होइथांते। सेथिपई भारतीय रेलबाई प्रत्येक कोच को अलग अलग कोड देई थाए। यह द्वारा यात्री टीटी एवं रेल कर्मचारी माने सहजरे निर्दिष्ट कोच को चिन्हट करि पारंती। तेबे बंधुगण एबे आपण जानि गले D1 D2 S1 A1 एवं B1 लेखा थिबार अर्थ कोन। परवर्ती समय आपण ट्रेन रे यात्रा करिबा बेले एही कोड देखिले सहजरे बुझी परिबे केउ कोच केउ श्रेणीर। जदि आपण मानकु आम वीडियो भल लागिला तेबे वीडियोटी को लाइक करिवे एवं एमिति वीडियो आगको देखिबा पई आम चैनल को निहाती सब्सक्राइब करि नेबे। आपण वीडियोटी को शेष पर्यंत देखिथिबारु आपनकु बहुत बहुत धन्यवाद।